डॉक्टर को कॉल कर दे, इसको बहुत तेज खांसी हो रही है। इसका फोन आ गया ये। हेलो डॉक्टर साहब। हाँ हेलो। मेरे घर पे आया हो, मेरे भाई को खांसी हो गई है, जल्दी आ जाना। अच्छा अभी आ रहा हूँ। बैगन। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? नो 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 नो। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं?